हेलो दोस्तों, माय डियर फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों मैं इरफान मलिक और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीवीएस स्पोर्ट BS6 से मेरे पास में। आप इसमें सिंबल देख सकते हो, चेक इंजन लाइट का मीटर के अंदर। तो गाड़ी में प्रॉब्लम क्या है, इंजन नॉइज़ की प्रॉब्लम है। ये वीडियो बनाने का पर्पज़ मेरा ये है कि आप इंजन की आवाज़ को किस तरीके से समझ पाए, यानी इंजन की आवाज़ को आप किस तरीके से समझें। तो मैं चाबी को ऑन करता हूँ और गाड़ी को स्टार्ट करके इंजन की आवाज़ सुनाता हूँ आपको। तो गाड़ी में इस तरह की आवाज़ है। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, जो यहाँ तक की वीडियो देख रहे हैं, कि आपके दिमाग में क्या आया है, किस चीज़ की आवाज़ होगी ये। वैसे तो गाड़ी को खोलने वाला हूँ मैं, क्लच प्लेट इसकी फूक चुकी होगी और थोड़ा खोल के मैं दिखाता हूँ आपको। क्लच वाला जो नीचे फ़िल्टर लगा हुआ होता है ऑयल का, उसमें कचरा जमा हुआ होगा और इसका पिस्टन उस कंडीशन में फिर सीज हो जाता है। तो ठीक है दोस्तों, मैं इसको ओपन करता हूँ और फिर दिखाता हूँ आपको। और एक इशू गाड़ी दबने का ये भी होता है दोस्तों, मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी इस चीज़ के लिए। स्पोर्ट में यहाँ पर आपको कोई भी कागज़ नहीं रखना है और कस्टमर को भी समझाना है। अगर आप एक आफ्टर मैकेनिक हो और वीडियो देख रहे हो तो कस्टमर को भी समझाना है, यहाँ पर कोई कागज़ नहीं रखना है। गाड़ी पे लोड पड़ेगा तो गाड़ी सही नहीं चलेगी, इंजन में आवाज़ भी आ सकती है। जब आप रेस दोगे, ज़्यादा लोड डालोगे और गाड़ी में पिकअप नहीं बनेगा इसके कारण, तो फिर गाड़ी ख़राब होनी ही होनी है। तो यहाँ से क्या है, सांस लेता है हमारा फ़िल्टर, यहाँ पे कागज़ रख देते हैं लोग। एक इशू ये भी होता है गाड़ी में इंजन नॉइज़ प्रॉब्लम का। आगे मैं इसको खोल करके आपको पूरा दिखाता हूँ किस किस चीज़ में प्रॉब्लम आई है। मेरे हिसाब से इसका पिस्टन सिलेंडर किट चली गई है और क्लच का एसए चला गया है। बाकी मैं खोल के आपको बताता हूँ। तो दोस्तों मैंने गाड़ी को खोल लिया है और गाड़ी की कंडीशन में आपको दिखाता हूँ कि इसका पिस्टन किस तरीके से सीज हो गया है। ऑयल वगैरह मैंने सब निकाल लिया है, क्लच प्लेट भी डाउन हो चुकी है गाड़ी की। इंजन ऑयल लगभग 200 ग्राम कम निकला है गाड़ी के अंदर। तो अब कंडीशन दिखाता हूँ। ये जो हमारा फ़िल्टर होता है ऑयल वाला, वैसे तो ये साफ़ है, लेकिन किसी कारण गाड़ी के अंदर सही से या तो ऑयल नहीं पहुँच पाया या फ़िल्टर में जो वो लगा हुआ था, हमारे सर्विस बुक लगी हुई थी, उसकी वजह से पिकअप में प्रॉब्लम आई है गाड़ी की। तो पिस्टन इसका सीज है, आप देख सकते हो कितने निशान है पिस्टन पर, किस कंडीशन में हमारा पिस्टन है। और इसका केवल पिस्टन ही आवाज़ कर रहा था। जो इतनी ज़्यादा गाड़ी के अंदर नॉइज़ थी वो केवल पिस्टन की ही नॉइज़ थी। इसकी खाली सिलेंडर किट बदली जानी है और ज़रूरत पड़ी तो क्लच प्लेट भी बदली जाएगी इसकी। तो मैं आपको सिलेंडर किट के अंदर भी निशान दिखाता हूँ कि सिलेंडर किट में किस तरीके से निशान आ रहे हैं। इसमें थोड़ा सही से मैं आपको क्लियर करके दिखा देता हूँ। देख सकते हो आप दोस्तों, इसमें साफ़ नज़र आ रहे हैं कि सिलेंडर किट के अंदर भी काफ़ी निशान हैं। और जब सीज मारता है पिस्टन तो यहाँ इन निशानों को ऑयल भी लेने लगती है गाड़ी। ऑयल ऊपर हेड के अंदर पहुँच जाता है हमारा, यानी वाल के पास ऑयल पहुँच जाता है और कचरा वहाँ पर ज़्यादा जमा हो जाता है। ये मैं आपको हेड भी दिखा रहा हूँ इसका। हेड में अब मुझे नई वाल डलवानी पड़ेगी, इसमें कंप्लीट नई वाल डलवानी पड़ेगी और वो भी ओरिजिनल वाल डलवानी पड़ेंगी। पूरा हेड असिस्ट तो चेंज नहीं करूँगा इसका मैं, बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है इसके हेड की भी। आपको नज़र आ रहा होगा, नई गाड़ी का हेड इतनी जल्दी ब्लैक नहीं होता है जितना ब्लैक ये हो चुका है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, कमेंट में ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू दोस्तों।